हाय आई एम दृष्टि गांगुली एंड वेलकम टू यूरोप ट्रैवल सीरीज पार्ट 4। आज है हमारा लुसन घूमने का पहला और आखिरी दिन। आज प्लान तो हमारा माउंट टिटलिस जाने का था, पर बारिश की प्रिडिक्शन की वजह से हमने सोचा कहीं आसपास ही चल लेते हैं। इसलिए लुसन बस स्टॉप से ये वाली बस पकड़कर हम पहुंच गए क्रीन्स, जहाँ की केबल कार राइड ने हमें ऐसे नज़ारे दिखाए जो हमने पहले कभी नहीं देखे थे। पहुंचना तो माउंट पिलाटस पे था, पर अगर फ्लैग मोंटेग में नहीं रुकते तो ये कूल सी टोबोगन राइड नहीं कर पाते ना। माउंट पिलाटस पे पहुंचे तो इतने बादल थे कि कुछ भी नहीं दिख रहा था, पर वहाँ हमें दिखी ये ट्रेन और हम चढ़ गए वर्ल्ड स्टीपेस्ट कॉगव्हील ट्रेन में। काफी रॉकी और स्टीप एक्सपीरियंस के बाद हमें दिखने लगा लुसन लेक का ये वाला हिस्सा और हम पहुंच गए ट्रेन स्टेशन एल्पेनाक्स्टाड में। अब बोट में तो चढ़ गए और नज़ारे भी देख लिए, ऐसे ऐसे और ऐसे, पर अच्छी खासी बारिश में। और कौन कहता है हम टिटलिस नहीं गए। अब चाहे वो किसी माउंटेन का नाम हो या इस बोट का, कोई अफसोस थोड़ी ना है। अब अगले व्लॉग के लिए गेस करो वेयर आर वी गोइंग नेक्स्ट, क्योंकि दैट इज गोइंग टू बी आवर बेस फॉर द नेक्स्ट 4 days, I mean next 4 vlogs।